हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल रूट टू लीफ। हर घर होगा हरा भरा। क्या आप भी केमिकल फ्री गार्डनिंग करना चाहते हैं मेरी तरह? तो आज ही ट्राई करें अजवाइन का पानी मिलीबग के लिए। बहुत काम करता है। आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं कि इसमें केवल मिलीबग का अटैक ही नहीं हो गया था, पत्तियां भी मुरझाने लगी थी बहुत ज़्यादा अटैक की वजह से। लेकिन आज पत्तियां लश ग्रीन हैं और इसमें मिलीबग नहीं दिख रहे हैं, आपको फूल और पत्तियां ही दिख रही होंगी। मैंने इसमें 2 पानी अजवाइन का स्प्रे किया है। आप भी केमिकल फ्री गार्डनिंग करना चाहते हो तो इस तरह के देसी नुस्खे ट्राई करें और हमें सब्सक्राइब करें।